एक घने जंगल में एक कौवा रहता था। वह हमेशा अपने काले रंग और कर्कश आवाज के कारण दुखी रहता था। उसे लगता था कि उसकी सुंदरता और आवाज किसी काम की नहीं है। वह अक्सर दूसरे पक्षियों को देखकर ईर्ष्या करता था, खासकर मोर को। मोर के पंख इंद्रधनुष के रंगों से भरे हुए थे और जब वह नाचता तो पूरा जंगल उसकी खूबसूरती से चमक उठता। एक दिन कौवे ने मोर से कहा, तुम इतने सुंदर क्यों हो? तुम्हारे पंखों में इतने रंग क्यों हैं? मैं तो सिर्फ काले रंग का हूं और मेरी आवाज भी इतनी कर्कश है, कोई मुझे पसंद नहीं करता। मोर ने कौवे की आंखों में झांका और उसके दर्द को महसूस किया। वह बोला, दोस्त, तुम्हारे अंदर भी एक अद्भुत खूबसूरती है। तुम्हारा काले रंग तुम्हें अद्वितीय बनाता है। तुम्हारी आवाज भी जंगल की चेतावनी का संकेत देती है, जो हम सभी को सुरक्षित रखती है। तुम्हें अपनी पहचान पर गर्व करना चाहिए। कौवा हैरान हो गया। उसने कभी इस तरह से सोचा ही नहीं था। उसने पूछा, लेकिन मैं इतना सुंदर कैसे बन सकता हूं जैसे तुम हो? मोर ने मुस्कुराते हुए कहा, सुंदरता केवल बाहरी रूप में नहीं होती, ये हमारे अंदर के गुणों और हमारे कर्मों में होती है। तुम अगर दूसरों की मदद करो, उनकी रक्षा करो और अपनी आवाज का सही इस्तेमाल करो, तो तुम्हारी खूबसूरती खुद ब खुद निखर आएगी। कौवे ने मोर की बात को गंभीरता से लिया। उसने अपनी आवाज का उपयोग जंगल के छोटे पक्षियों को खतरों से आगाह करने में करना शुरू किया। वह हमेशा दूसरों की मदद के लिए तैयार रहता था। धीरे धीरे जंगल के सभी पक्षियों ने उसकी सराहना करनी शुरू कर दी। उन्होंने महसूस किया कि कौवा न केवल उपयोगी है, बल्कि उसका दिल भी बहुत बड़ा है। एक दिन जंगल में आग लग गई। कौवे ने तुरंत अपनी तेज आवाज से सभी पक्षियों को चेतावनी दी। उसकी वजह से सभी पक्षी सुरक्षित बच गए। उस दिन सभी ने कौवे की बहादुरी और उसके दिल की सुंदरता को महसूस किया। मोर ने कौवे से कहा, देखो, तुम्हारी खूबसूरती तुम्हारे कर्मों में है। तुमने आज पूरे जंगल की जान बचाई। यही तुम्हारी असली सुंदरता है। कौवे की आंखों में आंसू आ गए और उसे सब कुछ समझ आ चुका था। इस कौवे की कहानी से हमें भी यह समझना बहुत जरूरी है कि सुंदरता केवल बाहरी रूप में नहीं, बल्कि अंदर के गुणों में होती है। हमें अपनी पहचान को स्वीकार करना है और उस पर गर्व करना सीखना है। हमें अपने आंतरिक गुण को पहचान कर उससे कुछ बड़ा करना चाहिए,